हीरो का एफआई इंजन खुल रहा है। हीरो का साइन हुंडा है, साइन हुंडा गाड़ी। टंकी खोल के अलग कर दिया है। इसका टंकी में जो मोटर होता है वो भी अलग हो गया है। टंकी में बहुत सारे पानी था, 2-3 लीटर पानी उसको निकाल दिया है। अभी ऑयल फिल्टर चेंज किया है इस गाड़ी को। और ये है इसका, यही गाड़ी को टंकी खोल के साइड कर दिया है। टंकी में पानी बहुत ज़्यादा था, इसीलिए गाड़ी चलने में बहुत प्रॉब्लम आ रहा था। इसको निकाल के अभी ऑयल फिल्टर साफ कर रहा है, उसके बाद फिर लगाएगा प्रोसेस में, उसके बाद ये चलेगा। ये होता है ऑयल फिल्टर, नहीं पेट्रोल फिल्टर। ठीक है, बताओ। मिस्त्री बोल रहा है पेट्रोल फिल्टर है, पेट्रोल फिल्टर। केस पर अजीब था। इधर केस तो ठीक हो गया। आए लगा दही गाड़ी काम नहीं चलता तो बंद और बतवा। हां लाहौर रोशन चाचा अभी गाड़ी नहीं चलता। एते टाइम देख के चल 6000 लाख भागली बाबू 1 लाख गेल तो फट छै ना। ट्रायल गाड़ी नहीं चलता और बतवा गाड़ी निकाल ले हमरा खाली केस होगा। ये क्या चीज कर रहा है भाई? अगर कागज आन लगे हो क्या है ये? मोटर सफाई कर रहे हैं। मोटर है ये। मोटर ऐसा रहता है टंकी में। मोटर है ये 6 में यही मोटर। कचरा एगो नहीं रह चाहिए, तो कचरा है मोटर है ये। देखिए BS6 का मोटर, साइन हुंडा का। यही तेल ऑयल तेल फेंकने वाला है, पेट्रोल फेंकेगा। अरे ये अंदर में दूसरा छोड़ा पैक कर दे। ये कैसे हो रहे हो? क्लास लेट्स गो।